खामोश बेज की वापसी, आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था मगर उस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गली के किनारे मिट्टी गीली थी, दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छूते से टुकड़े पर पड़ी। कीचड़ के दरमियान एक नन्हा सा बेज था। वो तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की एक बारीक सी लकीर दिखाई दे रही थी। मैं रुक गया, उतनी सी जिंदगी उतनी सी मिट्टी में इतनी खामोशी से अपना रास्ता बना रही थी। आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। जो चीज मर्दा दिखाई दे वो अंदर से फिर भी जिंदा हो सकती है। हवा गुजरती रही, बारिश के खतरे गिरते रहे, मगर वो नन्ही सी कौन पल जमीन को चेरती रही। कभी मेरी जिंदगी भी ऐसी ही खामोश हो गई थी। ख्वाब मिट्टी में दब गए थे, उम्मीद कहीं खो गई थी। और हर रास्ता बंद दिखाई देता था। मैंने सोचा था शायद अब कुछ नहीं बदलेगा। दिन गुजरते गए मगर दिल में कोई नई रोशनी नहीं आई। मैंने अपने ख्वाबों को खामोशी से एक तरफ रख दिया। मुझे क्या मालूम था कि ख्वाब भी बेजों की तरह होते हैं। वो फौरन नहीं अगते, कुछ उम्मीदें वक्त मांगती हैं। हम जल्दी में फैसला कर लेते हैं कि कुछ नहीं हो रहा, मगर जमीन के अंदर बेज अपना काम कर रहा होता है। ऊपर से कुछ नजर नहीं आता, मगर अंदर जड़ बन रही होती है। शायद हमारी जिंदगी भी कभी कभी ऐसी ही होती है। हम समझते हैं हम रख गए हैं, हालांकि हम अंदर से अपनी वापसी की तैयारी कर रहे होते हैं। मैंने उस नन्हे बेज को दोबारा देखा। बारिश ने उसके गर्द में मिट्टी नरम कर दी थी। और शायद असी मिट्टी ने उसे ऊपर आने का
रास्ता दिया था। मुझे लगा मुश्किल वक्त हमेशा रुकावट नहीं होता, कभी वो जमीन को नरम करने आता है, ताकि हमारी जुड़ी मजीद मजबूत हो सके। मैं मुस्कुरा दिया। आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बैज नजर आया, वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है, और जो दिल आज फटा हुआ है वो कल फिर से मुस्कुरा सकता है। मैं वहां से आगे बढ़ गया, मगर वो छोटा सा बैज मेरे ख्यालों में रह गया। मैंने सोचा अगर एक नन्हा सा बेज अंधेरे मिट्टी में रहकर रोशनी की तरफ रास्ता बना सकता है, तू इंसान क्यों नहीं? अगर उसे मालूम नहीं कि ऊपर क्या है, फिर भी वो ऊपर पड़ता है। तू हमें भी अपने अगले कदम से डरना नहीं चाहिए। शायद हमें पूरी मंजिल नजर न आए, मगर रास्ता कदम उठाने से बनता है। शाम तक बादल हटने लगे थे, धूप दोबारा जमीन पर आई, वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गले के किनारे मिट्टी गीली थी, दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी, कीचड़ के दरमिया एक नन्हा सा बैज था, वो तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। खामोश बेज की वापसी, आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया, वो कीचड़ में दबा था, मगर उस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गली के किनारे मिट्टी गीली थी, दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी, कीचड़ के दरमियान एक नन्हा सा बैज था, वो तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की एक बारीक सी लकीर दिखाई दे रही थी। मैं रुक गया, उतनी सी जिंदगी, उतनी सी मिट्टी में, इतनी खामोशी से अपना रास्ता बना रही थी। आज बारिश के बाद
पत्थरे गिरते रहे, मगर वो नन्ही सी कौन पल जमीन को चेरती रही। कभी मेरी जिंदगी भी ऐसी ही खामोश हो गई थी, ख्वाब मिट्टी में दब गए थे, उम्मीद कहीं खो गई थी। और हर रास्ता बंद दिखाई देता था। मैंने सोचा था शायद अब कुछ नहीं बदलेगा। दिन गुजरते गए मगर दिल में कोई नई रोशनी नहीं आई। मैंने अपने ख्वाबों को खामोशी से एक तरफ रख दिया। मुझे क्या मालूम था कि ख्वाब भी बेजों की तरह होते हैं। वो फौरन नहीं अगते, कुछ उम्मीदें वक्त मांगती हैं। हम जल्दी में फैसला कर लेते हैं कि कुछ नहीं हो रहा, मगर जमीन के अंदर बेज अपना काम कर रहा होता है। ऊपर से कुछ नजर नहीं आता, मगर अंदर जड़ बन रही होती है। शायद हमारी जिंदगी भी कभी कभी ऐसी ही होती है। हम समझते हैं हम रख गए हैं। हालांकि हम अंदर से अपनी वापसी की तैयारी कर रहे होते हैं। मैंने उस नन्हे बेज को दोबारा देखा। बारिश ने उसके गर्द में मिट्टी नरम कर दी थी। और शायद असी मिट्टी ने उसे ऊपर आने का रास्ता दिया था। मुझे लगा मुश्किल वक्त हमेशा रुकावट नहीं होता। कभी वो जमीन को नरम करने आता है, ताकि हमारी जुड़ी मजीद मजबूत हो सके। मैं मुस्कुरा दिया। आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। और जो दिल आज फटा हुआ है वो कल फिर से मुस्कुरा सकता है। मैं वहां से आगे बन गया, मगर वो छोटा सा बेज मेरे ख्यालों में रह गया। मैंने सोचा अगर एक नन्हा सा बेज अंधेरे मिट्टी में रहकर रोशनी की तरफ रास्ता बना सकता है, तो इंसान क्यों नहीं? अगर उसे मालूम नहीं कि ऊपर क्या है, फिर भी वो ऊपर पड़ता है। तो हमें भी अपने अगले कदम से डरना नहीं चाहिए। शायद हमें पूरी मंजिल नजर न आए, मगर रास्ता कदम उठाने से बनता है। शाम तक बादल हटने लगे थे, धूप दोबारा जमीन पर आई। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गले के किनारे मिट्टी गीली थी। दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी। कीचड़ के दरमियां एक नन्हा सा बेज था, वो
तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। खामोश बेज की वापसी, आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था, मगर उस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गली के किनारे मिट्टी गीली थी। दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छूटे से ककड़े पर पड़ी। कीचड़ के दरमियान एक नन्हा सा बेज था। वो तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की एक बारीक सी लकीर दिखाई दे रही थी। मैं रुक गया, उतनी सी जिंदगी, उतनी सी मिट्टी में, इतनी खामोशी से अपना रास्ता बना रही थी। आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। जो चीज मर्दा दिखाई दे, वो अंदर से फिर भी जिंदा हो सकती है। हवा गुजरती रही, बारिश के खतरे गिरते रहे, मगर वो नन्ही सी कौन पल जमीन को चेरती रही। कभी मेरी जिंदगी भी ऐसी ही खामोश हो गई थी। ख्वाब मिट्टी में दब गए थे, उम्मीद कहीं खो गई थी। और हर रास्ता बंद दिखाई देता था। मैंने सोचा था शायद अब कुछ नहीं बदलेगा। दिन गुजरते गए, मगर दिल में कोई नई रोशनी नहीं आई। मैंने अपने ख्वाबों को खामोशी से एक तरफ रख दिया। मुझे क्या मालूम था कि ख्वाब भी बेजों की तरह होते हैं। वो फौरन नहीं अगते, कुछ उम्मीदें वक्त मांगती हैं। हम जल्दी में फैसला कर लेते हैं कि कुछ नहीं हो रहा, मगर जमीन के अंदर बेज अपना काम कर रहा होता है। ऊपर से कुछ नजर नहीं आता, मगर अंदर जड़ बन रही होती है। शायद हमारी जिंदगी भी कभी कभी ऐसी ही होती है। हम समझते हैं हम रख गए हैं, हालांकि हम अंदर से अपनी वापसी की
बारिश ने उसके गर्द में मिट्टी नरम कर दी थी। और शायद असी मिट्टी ने उसे ऊपर आने का रास्ता दिया था। मुझे लगा मुश्किल वक्त हमेशा रुकावट नहीं होता, कभी वो जमीन को नरम करने आता है ताकि हमारी जुड़ी मजीद मजबूत हो सके। मैं मुस्कुरा दिया। आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बैज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। और जो दिल आज थका हुआ है वो कल फिर से मुस्कुरा सकता है। मैं वहां से आगे बढ़ गया, मगर वो छोटा सा बैज मेरे ख्यालों में रह गया। मैंने सोचा अगर एक नन्हा सा बेज अंधेरे मिट्टी में रहकर रोशनी की तरफ रास्ता बना सकता है, तू इंसान क्यों नहीं? अगर उसे मालूम नहीं के ऊपर क्या है, फिर भी वो ऊपर बढ़ता है। तू हमें भी अपने अगले कदम से डरना नहीं चाहिए। शायद हमें पूरी मंजिल नजर न आए, मगर रास्ता कदम उठाने से बनता है। शाम तक बादल हटने लगे थे, धूप दोबारा जमीन पर आई। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गले के किनारे मिट्टी गीली थी। दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी। कीचड़ के दरमिया एक नन्हा सा बैज था, वो तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। खामोश बेज की वापसी आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था, मगर उस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गली के किनारे मिट्टी गीली थी। दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी। कीचड़ के दरमियान एक नन्हा सा बैज था, वो तकरीबन मिट्टी में छुपा हुआ था, मगर इसके ऊपर सब्ज रंग की एक बारीक सी लकीर दिखाई दे रही थी। मैं रुक गया, उतनी सी जिंदगी उतनी सी मिट्टी में इतनी
कतरे गिरते रहे, मगर वो नहीं सी कौन पल जमीन को चेरती रही। कभी मेरी जिंदगी भी ऐसी ही खामोश हो गई थी, ख्वाब मिट्टी में दब गए थे, उम्मीद कहीं खो गई थी। और हर रास्ता बंद दिखाई देता था। मैंने सोचा था शायद अब कुछ नहीं बदलेगा। दिन गुजरते गए मगर दिल में कोई नई रोशनी नहीं आई। मैंने अपने ख्वाबों को खामोशी से एक तरफ रख दिया। मुझे क्या मालूम था कि ख्वाब भी बेजों की तरह होते हैं। वो फौरन नहीं अगते, कुछ उम्मीदें वक्त मांगती हैं। हम जल्दी में फैसला कर लेते हैं कि कुछ नहीं हो रहा, मगर जमीन के अंदर बेज अपना काम कर रहा होता है। ऊपर से कुछ नजर नहीं आता, मगर अंदर जड़ बन रही होती है। शायद हमारी जिंदगी भी कभी कभी ऐसी ही होती है। हम समझते हैं हम रख गए हैं, हालांकि हम अंदर से अपनी वापसी की तैयारी कर रहे होते हैं। मैंने उस नन्हे बेज को दोबारा देखा। बारिश ने उसके गर्द में मिट्टी नरम कर दी थी। और शायद असी मिट्टी ने उसे ऊपर आने का रास्ता दिया था। मुझे लगा मुश्किल वक्त हमेशा रुकावट नहीं होता। कभी वो जमीन को नरम करने आता है, ताकि हमारी जुड़ी मजीद मजबूत हो सके। मैं मुस्कुरा दिया। आज बारिश के बाद मिट्टी में एक नन्हा सा बेज नजर आया। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। और जो दिल आज फटा हुआ है वो कल फिर से मुस्कुरा सकता है। मैं वहां से आगे बन गया, मगर वो छोटा सा बेज मेरे ख्यालों में रह गया। मैंने सोचा अगर एक नन्हा सा बेज अंधेरे में किमें रहकर रोशनी की तरफ रास्ता बना सकता है, तो इंसान क्यों नहीं? अगर उसे मालूम नहीं कि ऊपर क्या है, फिर भी वो ऊपर पड़ता है। तू हमें भी अपने अगले कदम से डरना नहीं चाहिए। शायद हमें पूरी मंजिल नजर न आए, मगर रास्ता कदम उठाने से बनता है। शाम तक बादल हटने लगे थे, धूप दोबारा जमीन पर आई। वो कीचड़ में दबा था, मगर इस पर सब्ज रंग की उम्मीद थी। मैंने जाना कि जिंदगी खामोशी से अपनी वापसी की तैयारी करती है। बारिश अभी थमी थी, गले के किनारे मिट्टी गीली थी। दरख्तों से कतरे आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रहे थे। मैं वहां से गुजरा तो मेरी नजर मिट्टी के एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी। कीचड़ के दरमियां एक नन्हा सा बेज था,
वो तकरीबन मिटी।